हेलो एवरीवन, ये है अमेरिका का कूड़ा उठाने वाला ट्रक। इसमें ये कूड़ा लेके जाता है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक बॉक्स रखा है। इसमें सारे जो भी अपार्टमेंट के लोग हैं सब इसमें कूड़ा डालते हैं। ये इधर साइड में रखा रहता है। पहले ये आके इसको बीच में करता है और फिर ये इससे आप देख सकते हो कैसे ये उसको उठा रहा है। ये आगे जाके इसको इसे पकड़ के और फिर आप देखिए कैसे ये इसमें ट्रक में डालते हैं। ऐसे करके उसमें डालते हैं। तो ये इसमें ऐसे करके यहाँ से कूड़ा ले जाते हैं। थैंक यू, बाय बाय।